निकट दृष्टि दोष तथा दूर दृष्टि दोष में अंतर समझा रहे हैं, ठीक ना। देखो, तो निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु दिखाई देती है, जबकि दूर की वस्तु दिखाई नहीं देता है। समझ गया ना। जहां निकट दृष्टि दोष है, यहाँ याद करने के लिए निकट दृष्टि दोष समझो, ठीक ना। ठीक, तो निकट दृष्टि दोष में कहाँ की वस्तु दिखाई देता है? निकट के, दूर की वस्तु दिखाई नहीं देता है। आगे, निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है ना। क्वेश्चन पूछा है कि निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? अवतल लेंस का। आगे देखो, निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि जो प्रतिबिंब बनता है वो रेटिना के पहले बन जाता है। मान लो यहाँ मेरा आंख हुआ, ठीक ना, यहाँ रेटिना हुआ, तो प्रतिबिंब बनना चाहिए यहाँ पर, लेकिन प्रतिबिंब यहाँ से पहले बन जाएगा। किस दोष में? निकट दृष्टि दोष में। समझ गया। आगे देखो, निकट दृष्टि दोष को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? मायोपिया, ठीक ना। इसका अंग्रेजी लिखा जाता है मायोपिया, लेकिन हम डायरेक्ट अंग्रेजी लिख दे, हिंदी लिख दे रहे हैं। समझ गया। आगे देखो, अब दूर दृष्टि दोष के बारे में। तो दूर दृष्टि यहाँ दोष है, तो यहाँ क्या समझना है? दोस्त। तो दूर दृष्टि दोष में कहाँ के वस्तु दिखाई देता है? दूर के। तो कहाँ का वस्तु दिखाई नहीं देता है? निकट के यानी भीरी के, ठीक ना। आगे देखो, दूर दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दूर दृष्टि दोष में प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना के बाद। मान लो यहाँ हमारा आंख हुआ, ठीक ना, ये हुआ रेटिना, तो यहाँ प्रतिबिंब ना बन के कहाँ बनेगा? यहाँ। समझ गया। तो दूर दृष्टि दोष में प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना के बाद। आगे देखो, दूर दृष्टि दोष को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? हाइपरमेट्रोपिया। समझ गया। बस ये जरूर याद रखना कि निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग करता है? अवतल, और दूर दृष्टि दोष में उत्तल। देखो याद करने के लिए, देखो निकट कितना अक्षर का है? 3 अक्षर का है, तो इसमें कितना अक्षर का प्रयोग होगा? 4 अक्षर का। समझ गया। आगे देखो, दूर कितना अक्षर का है? 2 अक्षर का, तो इसमें कितना अक्षर का प्रयोग होगा? 3 अक्षर का, यानी कि 3 के लिए 4 और 2 के लिए 3। समझ गया। आगे देखो, ये याद करने के लिए निकट दृष्टि दोष के लिए मायोपिया और दूर दृष्टि के लिए हाइड्रोमायोपिया। हो गया ना। चलो उतार लो।